नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हेल्थ एंड मेडिसिन हिंदी में। आज के वीडियो में मैं आपको छींक रोकने से हमें क्या नुकसान होते हैं, डॉक्टर्स हमें छींक रोकने से क्यों मना करते हैं उसके बारे में बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले पिछले वीडियो की अपडेट दे देता हूं। पिछले वीडियो में हमने बात की थी गोरा करने वाली क्रीम के काले सच के बारे में। मतलब कि जो भी स्किन व्हाइटनिंग क्रीम आती है उसका अगर आप लगातार उपयोग करते हो, उसका अगर आप बिना सोचे समझे ज्यादा उपयोग करते हो तो आपको कौन कौन से नुकसान हो सकते हैं उसके बारे में वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। देखिए, छींक आना एक नेचुरल प्रोसेस है। एक तरह से हम यह भी कह सकते हैं कि छींक आना हमारे शरीर की डिफेंस मैकेनिज्म का ही एक पार्ट है। मतलब कि जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल जैसे कि वायरसेस या बैक्टीरिया हमारे शरीर के अंदर एंटर होने की कोशिश करते हैं, तब हमारा शरीर छींक के जरिए उसे बाहर फेंक देता है, शरीर के अंदर दाखिल नहीं होने देता है। एलर्जिक रिनिटीज या फिर दूसरी एलर्जी की वजह से भी छींक आने की प्रॉब्लम होती है। अगर कोई मेडिकल कंडीशन की वजह से छींक आने की प्रॉब्लम है तो उसे तो ट्रीट करना जरूरी होता है। अब बात करते हैं कि जब भी छींक आती है तो उसे कुछ लोग क्यों रोकते हैं। देखिए, उसके पीछे बहुत सारे रीजंस रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सबसे पहला रीजन ये है कि कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि जब भी हम घर से बाहर निकलते हैं, जब भी हम कोई महत्वपूर्ण काम करने के लिए बाहर जाते हैं और अगर छींक आती है तो उसे अपशकुन माना जाता है, इसीलिए लोग छींक को रोकते हैं। दूसरा एक रीजन ये हो सकता है कि कुछ लोग ऐसा सोचते हैं, मन ही मन ऐसा सोच लेते हैं कि अगर पब्लिकली मैं छींक खाऊंगा तो उससे मेरी वैल्यू डाउन हो जाएगी। मतलब कि पब्लिकली छींक खाना उसे अच्छा नहीं लगता है। अगर आपने मास्क पहना हुआ है, अगर आपके पास रुमाल है तो उसका उपयोग करके आप छींक खा सकते हो, उसे रोकना नहीं चाहिए। अब बात करते हैं कि छींक को रोकने से हमें क्या नुकसान हो सकते हैं। देखिए, छींक आना एक नेचुरल प्रोसेस है, इसलिए डॉक्टर्स भी मना करते हैं कि जब भी छींक आए तो उसे रोकना नहीं चाहिए। देखिए, आपने यह महसूस किया होगा कि जब भी छींक आती है तो एक प्रेशर क्रिएट होता है। अगर छींक को हम रोकते हैं तो उस प्रेशर की वजह से हमारे मुंह और हमारे गले की कोशिकाओं को भी नुकसान हो सकता है। जब भी छींक आती है तो बहुत तेजी से हवा बाहर निकलती है। अगर छींक को हम रोकते हैं तो हवा का रुख मुड़ जाएगा, हमारे कानों की तरफ हो जाएगा, जिससे हमारे कानों को भी नुकसान हो सकता है। देखिए, हमने पहले जाना था कि छींक आना हमारी डिफेंस मैकेनिज्म का एक पार्ट है। अगर हम छींक को रोकते हैं तो हमारा शरीर जो फॉरेन पार्टिकल्स है उसे छींक के जरिए बाहर नहीं निकाल पाएगा, जिसकी वजह से हमें संक्रमण होने के चांसेस भी बढ़ सकते हैं। साथ ही साथ छींक को रोकने से आंख और दिमाग की कुछ ब्लड वेजल्स को भी नुकसान हो सकता है। तो यह थी जानकारी छींक रोकने से हमें क्या नुकसान होते हैं उसके बारे में। डॉक्टर्स हमें क्यों मना करते हैं कि जब भी छींक आए तो उसे रोकना नहीं चाहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर कीजिए और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।